क्या आप जानते हैं एक छोटा सा पेट्रोल पंप एक दिन में हजारों लीटर पेट्रोल गाड़ियों में भरता है, लेकिन इतने सारे पेट्रोल को ये छोटे छोटे बॉक्स तो स्टोर नहीं कर सकते। तो फिर इतना सारा पेट्रोल कहाँ से आता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब एक पेट्रोल पंप बनाया जाता है उस समय जमीन के नीचे गहराई तक गड्ढा किया जाता है। बाद में इस गड्ढे में 3 से 4 बड़े बड़े टैंक लगाते हैं जिनमें सारा पेट्रोल स्टोर रहता है, जिसको पंप की मदद से खींचकर आपकी गाड़ियों में भरा जाता है। ये एक टंकी 10,000 लीटर तक पेट्रोल को स्टोर कर सकती है और इनको जमीन के नीचे इसलिए रखा जाता है क्योंकि मिट्टी में दबे होने की वजह से इनमें आग लगने और ब्लास्ट होने का खतरा कम होता है। वहीं ये देखिए दोस्तों, आजकल इंसान तो इंसान जानवर भी प्लेन से सफर करते हैं। इस प्लेन में एक साथ कई सौ गायों को ले जाया जा रहा है। जानवरों को प्लेन में बिठाकर तब ले जाया जाता है जब इनको एक देश से दूसरे देश ट्रांसपोर्ट करते हैं।